ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਸੰਦੀਪ ਸਿੰਘ ਕਲਾਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਫਾਈਨਲੀ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਪੇਪਰ ਹੋਣਾ ਸੀਗਾ 30 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਕੰਡਕਟ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ CDP ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਨਸਰ ਕੀਜ਼ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਵਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ, ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀਏ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜਿਹੜੇ 30 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿੰਨੇ ਮਾਰਕਸ ਜਿਹੜੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਣਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਦੋ ਕੁਐਸਚਨਸ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰੇਸ ਦੀ ਵੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਪਰ ਫਿਰ ਵੀ ਆਪਾਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗੇ ਦੇਖਣ ਦੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਅਖੀਰ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਆ ਬਣੇ ਰਹੋਗੇ। ਜੋ ਨਵੇਂ ਆਏ ਨੇ ਇਸ ਚੈਨਲ 'ਤੇ, ਉਹ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ, ਲਾਈਕ ਔਰ ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ। ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਅੱਗੇ ਵੱਧਦੇ ਹਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਦੇਖੋ, ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਆਇਆ ਸੀ, ਆਪਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੱਸ ਦੇਵਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸੈੱਟ ਹੈ, ਇਹ ਸੈੱਟ ਏ ਹੈ, ਸੋਰੀ, ਇਹ ਸੈੱਟ ਬੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਬੀ ਸੈੱਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖਾਂਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੈੱਟ ਸਾਰੇ ਸੇਮ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਬਸ ਕੁਐਸਚਨਸ ਕਈ ਵਾਰ ਅੱਗੇ ਪਿੱਛੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਾਰੇ ਆ ਉਹ ਦੇਖ ਲਓ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਹੁਣ ਕਰਾਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਸੈੱਟ ਬੀ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਦੇਖੋ, ਜਿਹੜਾ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਆਇਆ ਸੀਗਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਵਿੱਚ ਵਟ ਕਾਇੰਡ ਆਫ ਚੇਂਜਿਸ ਬਰੋਡ ਬਾਈ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਆਰ ਵੈਰੀ ਡਿਫੀਕਲਟ ਟੂ ਮੈਜ਼ਰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਵਿਕਾਸ ਦੁਆਰਾ ਲਿਆਉਂਦੇ ਗਏ ਕਿਹੜੇ ਬਦਲਾਵ ਮਾਪਣੇ ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹਨ, ਕੁਆਲੀਟੇਟਿਵ, ਕੁਆਂਟੀਟੇਟਿਵ, ਜਰਨਲ ਟੂ ਸਪੈਸੀਫਿਕ, ਸਪੈਸੀਫਿਕ ਟੂ ਜਰਨਲ। ਸੋ ਇਹ ਬਹੁਤ ਆਸਾਨ ਆਨਸਰ ਸੀ ਇਹਦਾ, ਇਹ ਆਪਸ਼ਨ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕੁਆਲੀਟੇਟਿਵ ਜਿਹੜੀ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਆਉਂਦੀ ਉਹਨੂੰ ਮੈਜ਼ਰ ਕਰਨਾ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੁੰਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਦੂਸਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀਗਾ, ਦਾ ਲਾਜ਼ ਆਫ ਹੈਰੀਡਿਟੀ ਆਰ ਪ੍ਰੋਪਾਊਂਡਡ ਬਾਏ ਥੋਰਨਡਾਈਕ, ਮੈਂਡਲ, ਪਾਵਲੋਵ, ਸਕਿਨਰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਆਨਸਰ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਜੀ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਬੀ, ਮੈਂਡਲ। ਮੈਂਡਲ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਲਾਜ਼ ਆਫ ਹੈਰੀਡਿਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਸਦਾ ਸਿਧਾਂਤ ਦਿੱਤਾ ਸੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਅੱਗੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ, ਤੀਸਰਾ ਕੁਐਸਚਨ ਆ, ਇਨ ਅ ਕਲਾਸਰੂਮ ਔਨ ਆਸਕਿੰਗ ਕੁਐਸਚਨ ਅ ਟੀਚਰ ਇਜ਼ ਮੋਰ ਵਿਲਿੰਗ ਟੂ ਲਿਸਨ ਟੂ ਐਂਡ ਅਸੈਪਟ ਦਾ ਆਨਸਰ ਫਰੋਮ ਮੇਲ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਰੈਦਰ ਦੈਨ ਦੇਅਰ ਕਾਊਂਟਰ ਪਾਰਟ, ਵਿੱਚ ਟਾਈਪ ਆਫ ਟੀਚਰਸ ਬਿਹੇਵੀਅਰ ਇਜ਼ ਡਿਪਿਕਟਿਡ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਅਧਿਆਪਕ ਨੇ ਆਪਣੇ ਨਰ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਤੋਂ ਉੱਤਰ ਸੁਣਨ ਅਤੇ ਮੰਨਣ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੱਛੁਕ ਹੈ, ਬਜਾਏ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹਮ ਰੁਤਬਾ ਕਾਊਂਟਰ ਪਾਰਟ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਤੋਂ। ਇਹ ਕਥਨ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਤੀਰੇ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜੈਂਡਰ ਇਕੁਐਲਿਟੀ, ਜੈਂਡਰ ਬਾਇਸ, ਜੈਂਡਰ ਇਕੁਇਟੀ ਜਾਂ ਜੈਂਡਰ ਕੰਸਰਨ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਆਨਸਰ ਆਪਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਬੀ, ਜੈਂਡਰ ਬਾਇਸ। ਚੌਥਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਪਰਸਨ ਪੋਜੈਸਿੰਗ ਵੈਲ ਡਿਵੈਲਪਡ ਵਰਬਲ ਸਕਿੱਲ ਐਂਡ ਸੈਂਸਿਟੀਵਿਟੀ ਟੂ ਸਾਊਂਡ ਆਫ ਵਰਡ ਕੁਡ ਹੈਵ ਅ ਕੈਰੀਅਰ ਐਜ਼ ਅ, ਮਨੁੱਖ ਜਿਸ ਕੋਲ ਸ਼ਬਦਾਂ ਦੀਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਲਈ ਸੰਵੇਦਨਸ਼ੀਲਤਾ ਅਤੇ ਵਿਕਸਿਤ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਹੁਨਰ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਹੁਨਰ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਨ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਹ ਐਥਲੀਟ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਵਿਗਿਆਨਿਕ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਮੂਰਤੀਕਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਸੋ ਵਕੀਲ ਸਹੀ ਆਨਸਰ ਹੈ। ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਟੂ ਵਿੱਚ ਥਿਊਰੀ ਟੀਚਰਸ ਐਂਡ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਸ਼ੁੱਡ ਇਨਗੇਜ ਇਨ ਐਨ ਐਕਟਿਵ ਡਾਇਲੋਗ, ਇਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਸਿਧਾਂਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਅਧਿਆਪਕ ਅਤੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਕ੍ਰਿਆਸ਼ੀਲ ਵਾਰਤਾਲਾਪ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਟੀਚਰ ਸੈਂਟ੍ਰਿਕ, ਬਿਹੇਵੀਅਰਿਜ਼ਮ, ਕੋਗਨੀਟਿਵਿਸਟ ਜਾਂ ਸੋਸ਼ਲ ਕੰਸਟਰਕਟਿਵਿਸਟ। ਸੋ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਸਹੀ ਜਵਾਬ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਟੀਚਰ ਸੈਂਟਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਟੀਚਰ ਨੇ ਬੋਲਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਬਿਹੇਵੀਅਰਿਜ਼ਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਕਰਦਾ, ਬੌਧਿਕ ਪੱਧਰ ਤਾਂ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਨਾ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਐਕਟਿਵ ਡਾਇਲੈਗਸ ਹੋਣ। ਸੋ ਸੀ ਸਹੀ ਆਨਸਰ ਆ। ਅਗਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਨੇਮ ਦਾ ਮੋਡ ਆਫ ਟੀਚਿੰਗ ਵਿੱਚ ਰੈਫਰਸ ਟੂ ਸ਼ੇਪਿੰਗ ਕੰਡਕਟ ਐਂਡ ਸਕਿੱਲ, ਪੜ੍ਹਾਉਣ ਦੀ ਉਸ ਵਿਧੀ ਦਾ ਨਾਂ ਜੋ ਕਿ ਵਿਵਹਾਰ ਅਤੇ ਹੁਨਰ ਨੂੰ ਸ਼ਕਲ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਕੰਡੀਸ਼ਨਿੰਗ, ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ, ਇੰਸਟਰਕਸ਼ਨ ਜਾਂ ਇੰਡੋ ਸਟ੍ਰੀਨੇਸ਼ਨ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸੋ ਦੇਖੋ, ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਆਨਸਰ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਜੀ ਏ, ਕੰਡੀਸ਼ਨਿੰਗ, ਠੀਕ ਹੈ। ਯਾਨ ਪੈਵਲੋਵ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਥਿਊਰੀ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕੰਡੀਸ਼ਨਿੰਗ ਦੀ, ਹੈ ਨਾ, ਕਲਾਸੀਕਲ ਕੰਡੀਸ਼ਨਿੰਗ। ਸੋ ਇਹ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਕੁਐਸਚਨ ਸੀਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਗਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ, ਇਨ ਅ ਟ੍ਰਾਈਪੋਲਰ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਆਫ ਟੀਚਿੰਗ ਦਾ ਫੋਲੋਇੰਗ 3 ਪੋਲਸ ਆਰ ਇੰਟਰਕਨੈਕਟਿਡ ਐਕਸੈਪਟ, ਦੇਖੋ ਐਕਸੈਪਟ ਲਿਖਿਆ ਆ ਕਿਹਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ। ਸੋ ਦੇਖੋ, ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਟ੍ਰਾਈਪੋਲਰ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਆ, ਉਹ ਦੇਖੋ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਟੀਚਰ ਵੀ ਹੈ, ਪਿਊਪਲ ਵੀ ਹੈ, ਔਰ ਸਬਜੈਕਟ ਮੈਟਰ ਵੀ ਹੈ। ਜੋ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਬਿਲਡਿੰਗ। ਸੋ ਆਪਣਾ ਸੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਆਨਸਰ ਆ। ਅੱਠਵਾਂ ਕੁਐਸਚਨ ਆ, ਇਨ ਵਿੱਚ ਕੰਸੈਪਟ ਦਾ ਟਰਮ ਪ੍ਰੋਕਸੀਮੋ ਡਿਸਟਲ ਸੀਕੁਐਂਸ ਇਜ਼ ਯੂਜ਼ਡ, ਠੀਕ ਹੈ। ਦੋ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਪਹਿਲਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜੀ ਸਫੈਲੋਕੈਡਲ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਿਰ ਤੋਂ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਵਿਕਾਸ ਹੁੰਦਾ। ਦੂਸਰਾ ਹੁੰਦਾ ਪ੍ਰੋਕਸੀਮੋ ਡਿਸਟਲ, ਜੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਡਿਵੈਲਪਮੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਬੀ ਆਪਸ਼ਨ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ। ਅਗਲਾ ਕੁਐਸਚਨ ਆ ਜੀ, ਬਿਹੇਵੀਅਰਲ ਚੇਂਜਿਸ ਬਰੋਟ ਅਬਾਊਟ ਬਾਏ
फैक्टर्स लाइक फटीक, ड्रग्स, इलनेस, मैच्योरेशन और इमोशन सिचुएशंस आर, ठीक है, थकावट, दवाइयां, बीमारी, परिपक्वता या भावनात्मक कारणों कारण उत्पन्न हुई तब्दीली है, ट्रांजिस्ट्री इन नेचर, परमानेंट इन नेचर, परपैचुअल इन नेचर, सदीवी स्वभाव की या स्थिर स्वभाव की। सो जो आंसर है वह बिल्कुल सही सेगा, ठीक है जी। दसवां क्वेश्चन आ, अ चाइल्ड एज अ प्रॉब्लम सॉल्वर, ठीक है जी, इवेलुएट्स द ट्रुथ विच काइंड ऑफ थिंकिंग इज यूज्ड बाय द चाइल्ड, ठीक है, बच्चा मुश्किल हल करन दे तौर ते सच्चाई का मुलांकन करता है, बच्चा किस सोच की वरतों करता है, ठीक है, लॉजिकल थिंकिंग, अस्थैटिक, क्रिटिक, क्रिएटिव या रीजनिंग। सो जो ए ऑप्शन बिल्कुल सही है जी, लॉजिकल थिंकिंग। अगला क्वेश्चन है, विच टाइप ऑफ रेनफोर्समेंट इज गिवन एट वेरिंग इंटरवल्स ऑफ टाइम और आफ्टर अ वेरिंग नंबर ऑफ रिस्पोंसिस, कहते हैं कि वक्-वक् समय के अंतराल या वक्-वक् जवाबों तो बाद केड़ी मजबूती दिती जाती है, फिक्सड रेशो रेनफोर्समेंट, कॉन्टीन्यूस रेनफोर्समेंट, फिक्सड इंटरवल या वेरिएबल। सो डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, वेरिएबल रेनफोर्समेंट। अगला है जी, एन एलीमेंट्री टीचर ऑर्गेनाइजेज गेम्स एंड स्पोर्ट टू इनकरेज इंट्रैक्शन अमंग स्टूडेंट्स इन अ ग्रुप, द लर्निंग स्ट्रैटी यूज बाय टीचर इज, ठीक है, एलीमेंट्री स्कूल का अध्यापक बच्चों में गलबात बधाने लिए समूह में खेडों का प्रबंध करता है, तो ये कहें कि विधि वरती गई है, इंस्ट्रक्शनल, इनवायरमेंटल, कोऑपरेटिव या रेनफोर्समेंट लर्निंग। सो सी बिल्कुल आ कोऑपरेटिव, जिद सारे रल के ग्रुप के जड़ा वो कुछ ना कोई एक्टिविटी करते हैं। तेरहवां क्वेश्चन, अकॉर्डिंग टू वेगोस्की द डिफरेंस बिटवीन वट अ चाइल्ड कैन डू इज ऑन एंड वट कैन बी इनकम्पलिश्ड विद सम असिस्टेंस, कुछ बच्चा अपने आप कोई काम कर पाता है विच फिर किसी की सहायता लेंदा, तो वो जो डिफरेंस है उन्होंने की कहते हैं। सो बिल्कुल ये आसान है, लास्ट वारी भी आया है क्वेश्चन, जोन ऑफ प्रोक्सीमल डिवेलपमेंट। अकॉर्डिंग टू मॉसलो थ्योरी ऑफ मोटिवेशन द लोअर लैवल ऑफ ह्यूमन नीड्स, ठीक है, देखो मॉसलो का एक मॉसलो थ्योरी ऑफ मोटिवेशन, उन्हें कुछ नीड्स दसिया ने, ठीक है, तो उन्हें दसिया है कि ह्यूमन नीड्स, तो उसे पूछ रहे हैं कि सब तो नीचली, सब तो पहले दर्जे की जी जरूरत है वह की आ, सो पहले नंबर की हैगी है जी ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, फिजियोलॉजिकल नीड्स, मतलब शरीरिक लोड़ा सब तो पहले नंबर पर आदि, उस तो बाद बाकी लोड़ा आदि। अगला क्वेश्चन है जी, राधा हैज़ एडिक्वेट इंटेलिजेंस एंड अटेंड्स द इक्वलिटी स्कूल विद नो हिंड्रेंस बट स्टिल हैज़ डिफिकल्टी इन कैलकुलेशंस लॉजिकल एंड मैथिकल, ठीक है, एक क्वेश्चन मैं वीडियो भी करवाया सीगा, जो तो बच्चे नू कैलकुलेशन, लॉजिकल और मैथ्स दे विच प्रॉब्लम आती है तो केड़ी लर्निंग डिसेबिलिटी होंगी है, वह होंगी है जी ऑप्शन नंबर सी, डिसकैलकुलिया। अ लर्निंग स्ट्रैटजी इज़, ठीक है, लर्निंग सिक्ख्या की रणनीति है, अ प्लैन फॉरमुलेटेड बाय स्टूडेंट टू अचीव अ लोंग टर्म या एडमिनिस्ट्रेटर टू अचीव अ लोंग टर्म या बाय टीचर टू अचीव लोंग टर्म या बाय मैनेजमेंट। देखो यदा एलीमिनेट करके भी असं आंसर कड़ सकते से, देखो मैनेजमेंट का तो कोई काम नहीं है ना लर्निंग स्ट्रैटेजी में, ना एडमिनिस्ट्रेशन का, सो स्टूडेंट तो टीचर बचेगा, सो सही ऑप्शन ए आती है, ठीक है, लर्निंग स्ट्रैटेजी जी फॉरमुलेटेड बाय स्टूडेंट टू अचीव लोंग टर्म गोल। सतारवां जी, इफ़ द गिफ्टिड स्टूडेंट इज़ अलाउड टू मूव थ्रू टू ग्रेड लैवल इन अ सिंगल ईयर और टू स्किप अ ग्रेड लैवल टूगैदर और टू एंटर हाई स्कूल और ईवन कॉलेज बिफोर द एज, ठीक है, कहें एक होनहार व्यक्ति एक साल में दो जमात कर एक क्लास में पूर्ण तौर पर छड़न हाई स्कूल ज उम्र तो पहला कॉलेज जाने की प्रवानगी दी जाती है, तो ये मतलब उन्होंने पूछ रहे कि यदा की मतलब आ, वट इट स्टैंड फॉर एसोलेटिड इंस्ट्रक्शन, इनरिचमेंट, डिफरेंशिएटिड या टीचर इंस्ट्रक्शन। सो यदा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही आ, एनरिचमेंट, उन्होंने मतलब एनरिच इनवायरमेंट दिता जाता बच्चे जड़ा होनहार हो। अगला क्वेश्चन आ, अ चाइल्ड हेयर नो स्पीच साउंड एंड नॉर्मल कन्वरसेशन लैवल आइडेंटिफाई द लैवल ऑफ हेयरिंग लॉस, देखो ये क्वेश्चन उन्होंने पूछा है कि बच्चा बोलन दवाजा नहीं सुनता, घट सुन का पद्धर, देखो ये नहीं कि उन्होंने सुनता ही नहीं, तो उन्होंने घट सुन रहा, तो उन्होंने पूछा है कि माप जो डैसीबल आ कि आ, सो बी ऑप्शन बिल्कुल सही है, 20 to 40 dB डैसीबल।
अगला क्वेश्चन है, वट इज़ द प्रमाइस ऑफ इनकलूसिव एजुकेशन। इनकलूसिव एजुकेशन का आधार की आ? यदा ऑप्शन नंबर देखो, पहला ऑप्शन है कि एजुकेशन शुड बी प्रोवाइडेड टू ओनली स्पैशल चाइल्ड, कि जी एजुकेशन सिर्फ स्पैशल बच्चों ही मिलनी चाहिए है, या अंडर प्रिविलेज्ड बच्चों सोसाइटी नू मिलनी चाहिए है, या फॉर डिफरेंशिएट एबल्ड चाइल्ड नू जीती है, या एजुकेशन एक बेसिक ह्यूमन राइट है कि सब नू मिलनी चाहिए है। सो सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है जी, द फोकस ऑफ डायवर्सिटी इज़ ऑन, डायवर्सिटी का जो फोकस की आ, सो यदा ए ही ऑप्शन बिल्कुल सही है, एक्सैप्टिंग ऑल। डायवर्सिटी की होंगे जिद हरेक तरह के लोग रेंदे हो, डायवर्स क्लासरूम कहड़ा होंगे जिद हरेक सभ्यता हरेक कोई स्टेट का किसी भी तरह का बच्चा हो सारियां नू एक्सैप्ट किया जाता। इक्कीवां क्वेश्चन आ, द स्टूडेंट हू हैव अबिलिटी टू सी इमेजिनेशन एंड क्रिटिकल रीजनिंग टू जनरेट डिजाइन न्यू एंड मीनिंगफुल आइडियाज़ आर कॉल्ड, ठीक है। सो यदा आंसर ऑप्शन नंबर बी है, क्रिएटिव ही होंगे जरा जेदे को एक इमेजिनेशन होंगी, क्रिटिकल थिंकिंग होंगी, न्यू डिज़ाइन होंगे, ठीक है। बाईवा क्वेश्चन आ जी, रोहन राइट वो 19 कानवे लिखता है तो बी नू डी लिखता है, तो यह की केस आ, स्पार्टियल डिसबिलिटी, फिजिकल लर्निंग डिसबिलिटी, या विजुअल। सो बी बिल्कुल सही जवाब आ। तेईवा क्वेश्चन, द फोकस ऑफ इनकलूसिव एजुकेशन इज़, इनकलूसिव एजुकेशन का फोकस की आ, अडोपटिंग इक्वलिटी बेस्ड प्रैक्टिस, या अडोपटिंग जेंडर बेस्ड प्रैक्टिस, अडोपटिंग मार्जनलाइज्ड बेस्ड, या अडोपटिंग इक्विटी बेस्ड प्रैक्टिस। सो यदा जो बिल्कुल सही जवाब है डी बिल्कुल सही है, ठीक है। इक्वालिटी बेस्ड प्रैक्टिस नहीं की जाती, ठीक है, बल्कि निरपक्षता के आधार पर अमलों को अपनाते, ठीक है, डी ऑप्शन बिल्कुल सही है। चौवीवां आ जी, चिल्ड्रन बिलोंगिंग टू डिसएडवांटेज ग्रुप हैव स्पैशल नीड ड्यू टू डिफरेंसिज इन देयर, ठीक है, वांझे समूह नाल संबंधित बच्चों दी खास जरूरत उन्होंने किस अंतर कारण होंदिया हन। सो इहदा जिहड़ा बिल्कुल सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी है जी, इंडिविजुअल प्रैक्टिस, ठीक है जी। आईडिया स्टैंड्स फॉर, ठीक है, सो इहदा इन्होंने कन्फ्यूज़ करन लई दित्ता सी, सो बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। इहदे विच की आ जी, इंडिविजुअल्स विद डिसएबिलिटी एजुकेशन एक्ट, ठीक है। छब्बीवां, द टीचर गिवज़ हिंट इन द क्लासरूम टू हैल्प स्टूडेंट इन सॉल्विंग प्रॉब्लम, सो जिते हैल्प दी जाती है बच्चों नू, ता उस वाली टर्म नू की कहा जाता, मैं काफ़ी बार वीडियो च भी कहा सी, स्काफोल्डिंग, जो बच्चों नू हैल्प दी जाती है, ठीक है। सताईवां क्वेश्चन आ, थिंकिंग मैमरी इमेजिनेशन क्रिएटिविटी एंड परसैप्शन आर रिलेटिड टू विच टाइप ऑफ डिवेलपमेंट, थिंकिंग मैमरी इमेजिनेशन क्रिएटिविटी जड़े आ, ठीक है, ये किस तरह के विकास नाल संबंधित आ। मोटर देखो, मोटर विकास तो है नहीं आ, है ना, ना मोरल डिवेलपमेंट आ। देखो ये दो ऑप्शन के विच कन्फ्यूजन आ, ठीक है, ये हले मतलब मैं एग्जैक्ट नहीं दस सकता कि आंसर यदा की आ। मेरे अकॉर्डिंग लैंगुएज एंड सोशल दोनों हो सकते हैं, देखो है ना, कि सोशल दे विच देखो आप जरूरी नहीं है कि क्रिएटिव हो, ना मैमरी दे विच आपां कह सकते, चलो थिंकिंग भी कह सकते हैं। सो लैंग्वेज ते डिवेलपमेंट दे विच कन्फ्यूजन लग रही है, अगर किसी नूं इसका एग्जैक्ट आंसर पता होया तो जरूर कमेंट करियो। सो इनू हजे फिलहाल आपां ग्रेस लई भी छड़ सकते हैं, ठीक है। अठाईवां, विच ऑफ द फॉलोइंग इज़ परपस ऑफ सुमेटिव, देखो ये भी मैं वीडियो किया आ, सुमेटिव की हुंदा कि एट द एंड ऑफ द, ठीक है, हुण इहदे विच आपां एलीमिनेट कर सकते हैं, फोकस ऑन प्रोसैस ऑफ लर्निंग, ये तो लर्निंग का है नहीं, प्रोसैस के दौरान तो नहीं हुंदा, इंप्रूव नहीं करता है लर्निंग, डायरेक्शन भी नहीं दिंदा, ए ऑप्शन बिल्कुल सही है, जिहदा लिंक की है सिर्फ फोकस ऑन प्रोडक्ट ऑफ लर्निंग, कि उत्पाद हो रहा, ठीक है, बस उन्ना ही काफ़ी आ। उन्नतीवां, दा इवैल्यूएशन इन स्कूल विच कवर ऑल एस्पैक्ट ऑफ लर्नर डिवेलपमेंट इज़ नोन एज, जिहदे विच बच्चों का हरेक एस्पैक्ट जिहड़ा आ उदों एवेल्यूएट किया जाता है, इवैल्यूएट उदों किया जाता। सो की हुंदा है जी, सी सी ई मतलब कॉन्टीन्यूज एंड कॉम्प्रीहेंसिव इवैल्यूएशन। लास्ट क्वेश्चन है जी, अकॉर्डिंग टू पियाजे डिवेलपमेंट थ्योरी एट विच स्टेज चाइल्ड लर्नस टू डील विद कंसैप्ट एंड आइडियाज़ विद दैट एग्जिस्ट ओनली इन मैंटल टर्म्स। सो इहदा जिहड़ा सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी है जी, फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज, लास्ट स्टेज जिहदे विच बच्चा जिहड़ा हाइपोथेटिकली सोच सकदा आ, बच्चे अंदर रीजनिंग वधिया डिवेलप हो जाती है, इंडक्शन डिडक्शन मैथड यूज़ करता। सो बी ऑप्शन बिल्कुल सही है। सो देखो जी, ये आंसर की सी,
मैं इदा नहीं कहना कि यह बहुत ज़्यादा एग्जैक्ट आ पर काफ़ी बिल्कुल सही है। एक दो एक जो क्वेश्चन मैं तुम्हें दस थोड़ी जी प्रॉब्लम हो सकती है या एक अद्धे क्वेश्चन होर हो सकती है, बाकी तकरीबन क्वेश्चन बिल्कुल सही है। ठीक है, सो उम्मीद है कि तुसी सारे ने नोट जरूर किए होंगे। तो मैं चाहवागा कि तुसी एक काम बस जरूर करो, कमेंट बॉक्स के जरूर दस्यो कि तुहाडे 30 दे विचों जिहड़े आ किन्ने मार्क्स जिहड़े बनते हैं, तो कमेंट जरूर तुसी करके दस्यो। सो वीडियो के अखीर तक बने रहने लई तुहाडे सारयां दा धन्नवाद। सत श्री अकाल।